हेलो गाइस, क्या आपने कभी सोचा है कि हमें हिचकी क्यों आती है? कैसा क्या होता है हमारे शरीर के अंदर कि हमें हिचकी आनी शुरू हो जाती है? और इस हिचकी को रोकने के भी कोई उपाय हो सकते हैं दोस्तों। जी हाँ, अगर हिचकी आती है तो इसके रोकने के भी हमें उपाय होने चाहिए, क्योंकि हिचकी जो है हमारे शरीर का संतुलन बिगाड़ देती है, जिससे कि हमारे शरीर का कोई इसमें जो सांस लेने की प्रक्रिया है वो कम हो जाती है, जिसकी वजह से हिचकी आती है। हिचकी छाती और पेट के बीच में मांसपेशी होती है, जिसे कि हम डायफ्राम कहते हैं। डायफ्राम इन दोनों हिस्से को अलग अलग रखती है। सांस लेने की प्रक्रिया में बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। जब कभी किसी वजह से डायफ्राम सिकुड़ती है तो फेफड़े में तेजी से हवा अंदर की ओर खींचते हैं और सांस लेने में दिक्कत हो जाती है, तो इससे कि हमें हिचकी की समस्या हो जाती है। हिचकी जो है, हिचकी को दूर करने के कई उपाय हैं दोस्तों। आप अगर मेरा ये वीडियो देख रहे हैं तो आप पहले इसे लाइक को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल का आइकॉन दबा दीजिए, जिससे कि मैं आपको ऐसे कई उपाय आसानी से आपको इस वीडियो के जरिए बता सकूं। दोस्तों, हिचकी को दूर करने के कई उपाय हैं। अगर आपको हिचकी आती है तो आप उसी टाइम 1 चम्मच चीनी खा लीजिए, जिससे कि हिचकी बंद हो जाएगी। और इसके साथ साथ एक रिसर्च में हमें पता लगा है कि दूसरी ओर ले जाने से, अगर हमारा ध्यान दूसरी ओर ले जाने से हमारी हिचकी बंद हो जाती है। और आप इसके लिए उल्टी गिनती भी गिन सकते हैं, जैसे कि 100 से 1 तक गिनती कीजिए, जिससे कि ध्यान कहीं और चला जाएगा और आपकी हिचकी बंद हो जाएगी। और जीभ को जितना हो बाहर निकाले, जिससे कि गले का भाग खुल जाएगा और आपकी हिचकी बंद हो जाएगी। साथ ही साथ आप इसके लिए गहरी सांस लें, यह सांस को कुछ देर तक रोक लें, जिससे कि मुताबिक फेफड़े में कार्बन डाइऑक्साइड के भर जाने से डायफ्राम उसे बाहर निकालता है और इसकी वजह से हिचकी आनी बंद हो जाती है। फेफड़े में कार्बन डाइऑक्साइड भर जाने से डायफ्राम क्या करता है, उसे बाहर निकालता है कार्बन डाइऑक्साइड को, जिससे कि हम शुद्ध ऑक्सीजन ग्रहण कर सकते हैं और जिससे कि हमारी हिचकी आनी बिल्कुल बंद हो जाती है। तो दोस्तों, आप भी ऐसे करके अपने इन उपायों को अपनाकर हिचकी की प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, आप मेरी ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, अपने फ्रेंड्स को बताइए, अपने रिलेटिव्स को बताइए, ताकि मैं आपके लिए और ऐसी वीडियोस लेकर आती रहूँ, क्योंकि मेरी और भी कई वीडियो है जिसे कि आप दैनिक सरल उपाय चैनल के जरिए आप देख सकते हैं। जैसे मैंने बताया था, इच्छिक के लिए क्या क्या उपाय है, या आंखों के नीचे दाग धब्बे पड़ जाते हैं उसके क्या उपाय है, या बालों के झड़ने के क्या क्या उपाय है। ऐसी कई वीडियोस हैं जिसे कि आप मेरे चैनल के जरिए देख सकते हैं। उसके लिए सबसे पहले आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना होगा। थैंक यू।